इसी के साथ एक भाई ने और सवाल पूछा है, नज़ला ज़ुकाम अक्सर हो जाता है, लंबा सजदा करो, लंबा सजदा करो, नज़ले ज़ुकाम के लिए दवाइयाँ ना खाओ, लंबा सजदा करो। और ये जो आजकल खुश्क सर्दी की वजह से अक्सर लोगों को नज़ला ज़ुकाम रहता है, ये जो जुशांदा है, ये जो जुशांदा है, जोहर जुशांदा, मेरे मोहतरम भाइयों, पानी में डाल के, दूध में डाल के, चाय में डाल के, ये जो चाय हम बताते हैं सौंफ की सब्ज़, ये जो सौंफ है, दार चीनी है, हल्दी है, मेरे भाइयों सब्ज़ इलायची है, इसकी चाय बना के इसके अंदर जो जुशांदा डाल के ये पियो, ये बेहतरीन इलाज है।